نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحليم الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے آپ سب کو اور ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم ان آخری دس دنوں میں دنیا کے جمیلے اور گورکھ دھندے اور مشاغل چھوڑ کر اپنے نفس کی اصلاح کے لیے اور اعمال اور احوال کی تبدیلی کے لیے اور آخرت کی فکر پیدا کرنے کے لیے اس اعتکاف میں آ کے بیٹھ گئی. رات کو میری گفتگو آپ باقاعدگی سے سن رہی ہیں. آپ کے لیے صاف ظاہر ہے وہی درس ہے جو وہاں بیٹھ کر میں دے رہا ہوں. وہ مردوں کے لیے نہیں ہے صرف، آپ کے لیے بھی اسی قدر ضروری ہے بلکہ ان سے بھی بڑھ کر ہے. آج ایک ہی بنیادی کلمہ نصیحت کرتا ہوں. دیکھیے، آپ میں سے ہر فرد، ہر خاتون، ہر بہن، ہر بیٹی یا ہر مرد، کوئی بھی ہو، وہ ایک انڈیویجول ہے. وہ ایک انڈیویجول ہے، ایک فرد ہے. اور ہر فرد کو بگاڑنے کے لیے، دوزخ کی طرف لے جانے کے لیے اور اللہ سے دور کرنے کے لیے اور دین کی نعمت سے محروم کرنے کے لیے اور اس کی آخرت کو تباہ کرنے کے لیے ہر ایک فرد کے ساتھ تین دشمن متعین کیے ہوئے ہیں. کتنے ہیں؟ تین دشمن ہر ایک کے ساتھ. ایک دشمن آپ کے اندر بیٹھا ہے، ایک دشمن آپ کے اندر ہے، اس کا نام کیا ہے؟ نفس. ایک دشمن آپ کے ساتھ ساتھ ہے، ہر وقت آگے پیچھے دائیں بائیں ساتھ ساتھ، اس کا نام ہے شیطان. ایک دشمن آپ کے ارد گرد ہے، ماحول میں ارد گرد ہے، اس کا نام ہے دنیا. اب آپ دہرائیں، کتنے دشمن ہیں ہر ایک کے اوپر؟ کون کون سے؟ نفس، شیطان، دنیا. نفس کا ٹھکانہ آپ کے اندر ہے، شیطان کا ٹھکانہ آپ کے ساتھ ساتھ ہے. جدھر آپ جاتی ہیں، اٹھتی ہیں، بیٹھتی ہیں، وہ ساتھ ہوتا ہے. مردوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہے. اس وقت تو چونکہ آپ سے بات کر رہا ہوں. اور تیسرا دشمن دنیا ہے، وہ ماحول ہے جس میں رہتی ہیں اور اس کی ابتدا گھر سے ہوتی ہے. اس دنیا کی ابتدا ماحول کی گھر سے ہو جاتی ہے، پھر گھر سے باہر پورا ماحول ہے. اب آپ بتائیں، اگر جنگ کی ترتیب اور جنگ کی جو قوت ہے دو دشمنوں کی لڑائی میں ایسی ہو کہ ایک طرف ایک سپاہی ہو اور اس کی لڑائی تین کے ساتھ ہو، اس کی جنگ تین کے ساتھ ہو اور تینوں اس ایک سے طاقتور ہو، تینوں اس ایک سے طاقتور ہو، آپ کہہ سکتی ہیں کہ ان میں سے ہر ایک ہم سے طاقتور کیوں ہے؟ اس لیے کہ آپ کی طاقت جو جسم کی ہے، کھانے پینے سے جو آتی ہے، وہ نہیں کاؤنٹ کی جا رہی. نفس کو آپ کی جسمانی طاقت سے، اگر آپ طاقتور ہیں جسمانی طور پر، تو یہ کاؤنٹ نہیں کرے گی طاقت. جس طاقت سے آپ نے ان تین دشمنوں کے ساتھ لڑائی کرنی ہے، وہ روحانی طاقت ہے.
रूहानी ताकत इबादात से है, रियाजात से है, आमाले सालेहा से है, वो चुके कम हैं, और इल्म नाफे से है, जो इल्म पढ़ रही हैं वो नाफे यानी नफ़ा देने वाला तब बनता है कि उसके साथ नेकियों का नूर शामिल हो। अगर नेक आमाल का नूर इल्म के साथ शामिल न हो तो बेटे इल्म भी तारीकी रहता है, इल्म नूर नहीं बनता। वो नूर, इल्म को नूर, बहुत ज़्यादा पढ़ना, बहुत ज़्यादा किताबें लिखना, बहुत ज़्यादा किताबों का मुताला करना, किताबों को याद करना, ये चीज़ इल्म को नूर नहीं देती। इल्म को नूर देता है अमल सालेह, रात की इबादत, तस्बीह, अल्लाह का ज़िक्र, तिलावत, अज़कार, अमाल सालेहा, खैरात, सदका, दूसरों को माफ़ करना, एहसान, ये जो उमूर जिनको मैं गिनता हूँ, ये मैं सिर्फ अपने पास से नहीं गिनता, ये आका अलैहिस्सलाम ने गिन गिन कर अहादीस में मुबारका में बयान फरमाए और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बयान फरमाए। ये आमाल अगर अच्छे अखलाक ये आमाल करें तो इनसे रूहानी ताकत आती है और इल्म को भी नूर मिलता है। लिहाजा रूहानी ताकत चूँकि कम है, रूहानी ताकत कम है, इस वजह से कह रहा हूँ कि तीनों दुश्मनों में से हर दुश्मन ज़्यादा ताकतवर है। तो आप एक हैं और कमज़ोर हैं और आपको तबाह, आखरत तबाह करने के लिए आप पर दुश्मन तीन हैं और तीनों ताकतवर हैं ज़्यादा। एक तो ताकत है और दूसरी बात उनके पास असलहा भी ज़्यादा है, उनके पास असलहा भी ज़्यादा है और असलहा भी ज़्यादा लेटेस्ट है, टेक्नोलॉजी भी बड़ी लेटेस्ट है, हीले, धोखे, दजल, फरेब, बहाने, मकर, इतने उसकी टेक्नोलॉजी है कि आपको ख़बर भी नहीं होने देता नफ्स कि वो आपकी इबादत के अंदर से भी बर्बादी निकाल लेता है। इबादत कर रही हैं और वो उसके अंदर रिया डाल देगा। तो उसकी टेक्नोलॉजी इसलिए एडवांस है कि वो उसके पास बड़े मिसाइल हैं, दूर मार करने वाले मिसाइल हैं, बॉम्ब्स हैं उसके पास, टैंक्स हैं उसके पास, गोला बारूद है, हर किस्म का असला है, बहरी, बर्री, फिजाई, इतना असला है और टेक्नोलॉजी एडवांस्ड है कि आपको पता नहीं चलने देता कि मुझ पर हमला हो गया है। अब अंदाज़ा करें उस मुल्क का जिस पर दुश्मन हमला कर दे और उस मुल्क की आर्मी को पता भी ना चले तो कुछ बचेगा? तो वो पता नहीं चलने देता। आप नमाज पढ़ रही हैं ना, तो नमाज के दौरान वो रिया डाल देगा। आप नफल पढ़ रही हैं, तस्बीह कर रही हैं बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, वो हल्की सी रियाकारी की मिलावट कर देगा, दिखलावे की खफीफ सी, पता नहीं चलने देगा। जैसे मामूली सा नमक डाल देती हैं आप आटे में, रोटी में, तो रोटी नमकीन नहीं लगती, थोड़ा सा नमक डालती हैं तो रोटी नमकीन, नमक वाली नहीं लगती, पता भी नहीं चलने देता कि नमक डाला गया है, मगर होता है। सालन में नमक डालती हैं, बहुत ज़्यादा डालें तो फिर नमकीन, नमक वाली लगती है सालन, मगर थोड़ा डालती हैं तो जायका बनता है, नमकीन नहीं होता। इस तरह वो इतना खफीफ रिया डालता है, रियाकारी, कि उसका जायका बदल देता है इबादत का, खालिसियत नहीं रहती। फिर अगर आप चाहें कि ये रियाकारी आ गई थी दिखलावा, तो मैं दिखलावे के लिए ये अमल नहीं करती कि लोग देखेंगे, मैं इसके लिए नहीं करती, तो अमल तर्क करने में भी रिया है। गोया अब अमल किया वो भी दिखलावा था, अब नहीं कर रही इसमें भी दिखलावा है कि मैं लोगों से बचने के लिए वो ना देखें तो अमल नहीं कर रही। इतना नफ्स इतना बड़ा दुश्मन है, इस तरह शैतान है, इस तरह दुनिया है। तो बुनियादी बात यह है कि दुश्मन तीन है, तो नफ्स हसद
کے ذریعے حملہ کرتا ہے، شکوے شکایت غیبت چغلی کے لیے حملہ کرتا ہے، جس میں بہنیں، ماں باپ، بہو، ساس، رشتہ دار، اعزا، اقارب، بھاوجیں، خونی رشتے، ان میں چغلی، شکایت، غصہ، لڑائی، جھگڑے، نفرتیں، کدورتیں رہتی ہیں، تو نفس یہ کہ اس تباہی میں الجھا دیتا ہے۔ سارا دن تسبیح کی، تلاوت کی، عبادت کی، اور یہ جو تباہی ہے یہ شادیوں کے بعد زیادہ شروع ہوتی ہے، میں ہمیشہ بتاتا ہوں، اور اس کے بعد جب شروع ہو جائے گی پھر آپ اپنے آپ کو بچا نہیں سکیں گے۔ جتنی مضبوط بنیادیں آج شادیوں سے پہلے رکھ لیں یہ بعد میں کام آئیں گے، بعد میں یہ عمل کام آئیں گے، چونکہ اس میں پھر ماحول تم کشیدگی کا ملے گا، پھر کئی رشتے ایسے آ جائیں گے جو صرف ماں بیٹی والے نہیں ہوں گے، علاوہ رشتے ہوں گے کئی، وہاں ان کی باتوں سے غصہ بھی زیادہ آئے گا، کدورت بھی ہوگی، تیش بھی آئے گا، باتیں بھی ہوں گی، چغلیاں بھی ہوں گی، آپ پر تانے بھی ہوں گے، ریئیکشن بھی ہوگا۔ انہوں نے تو اپنا کام کر دینا ہے، آپ ریئیکٹ کریں گی آپ کی بربادی ہوگی۔ اس سے بچانے کے لیے آج اپنے آپ کو مضبوط کر لیں۔ دوسرے دو دشمن شیطان اور دنیا ہیں۔ شیطان اور دنیا، ان کا کھیل یہ ہے شیطان کا کہ وہ دنیا کی زینت کی طرف دل کو راغب کرتا ہے، اور دنیا دکھاتا ہے، دنیا اپنے آپ کو زیب و زینت کے ساتھ ننگا کرتی ہے، دکھاتی ہے اپنے آپ کو، للچاتی ہے۔ اور یہ دنیا اور شیطان کے حملے، یاد رکھ لیں، سب سے پہلے شروع ہوتے ہیں لباس سے، میک اپ سے۔ جب باہر جاتے ہیں تو اسپیشل میک اپ کر کے جانا ہے، باریک باتیں بتا رہا ہوں باریک۔ اب اس کو کوئی پکڑ کے سمجھائے گا تو بات شاید اندر اتر جائے، مگر ذہن ہی اس طرف نہیں جاتا کہ گھر سے جو باہر جا رہے ہیں تو باہر تو شوہر نہیں ہے، میک اپ صرف ایک کے لیے ہے جو آپ کا زوج ہے، اور تو کسی کے لیے میک اپ ہے ہی نہیں، ماں باپ کے لیے بھی نہیں ہے۔ کیا ماں باپ کے لیے بھی نہیں ہے؟ اور جسم کا، سر سے لے کے پاؤں تک پورے جسم کو، چہرہ، ہاتھ اور پاؤں کے علاوہ جسم، باقی جسم جو ہے اس کو، کسی حصے کو بھی ننگا کرنا، خواہ ہاتھ کو چھوڑ کر باقی اتنا آدھا بازو ہی کیوں نہ ہو، ہاف سلیو پہنے تو بازو ننگا ہو جائے، یہ جو گلا ہوتا ہے تھوڑا سا زیادہ کھلا سلوا لیں تو تھوڑا سینہ ننگا ہو جائے، کلائیاں ننگی ہو جائیں، قمیض کے چاک ایسے بنوا لیں کہ تھوڑا سا پیٹ یا سائڈیں ننگی ہو جائیں، یا قمیض اور شلوار قمیض تنگ سلوا لیں تو جسم کے اعضاء نمایاں ہو جائیں۔ یہ ساری چیزیں صرف شوہر کے سامنے ہو سکتی ہیں، اس کے علاوہ جس کے سامنے کریں گی حرام ہے، دوزخ کا راستہ ہے۔ اب میں جو آپ کو متوجہ کر رہا ہوں، گھر سے جو نکلی اور ایسا اگر تنگ لباس پہنا تو شیطان اور دنیا اتنے مکار دشمن ہیں کہ آپ کے ذہن میں بھی یہ نہیں آنے دیں گے، آپ معصوم ہیں، آپ کے ذہن میں کوئی برائی نہیں ہوگی، بس ایسے رواج کے طور پہ، فیشن کے طور پہ، سٹائل کے طور پر، دنیا کی روا روی اور دیکھا دیکھی کے طور پہ کر رہی ہیں، برائی نہیں ہے۔ یہی ان کا مکر ہے شیطان اور دنیا کا، کہ دھیان ادھر نہ جائے کہ میں برائی کر رہی ہوں، دھیان ہی نہ جائے، اب میں دھیان دلوا رہا ہوں، میرا کام ہی یہ ہے، میری ڈیوٹی یہ ہے کہ نفس، شیطان اور دنیا جدھر آپ کا دھیان نہیں دلوانے دے رہے، میں یہی جنگ آپ کے لیے لڑتا ہوں اور آپ کو سمجھاتا ہوں کہ آپ بھی فوج بن جائیں میری، ادھر دھیان جائے۔ وہ دھیان یہ ہے کہ یہ کام تو صرف شوہر کے لیے تھے جس کو زوج کہتے ہیں، یہ چیزیں تو نہ باپ کے لیے تھی، نہ ماں کے لیے تھی، نہ بہن بھائی کے لیے تھی، نہ گھر کے لیے تھی، اور باہر والے کے لیے تو سراسر دوزخ کا ایندھن تھی اور آگ تھی۔ میک اپ کرنا، جسم کو ننگا کرنا، خواہ جز اور آدھا ہی ننگا کرے، کپڑوں کو تنگ کرنا، کپڑوں کو تنگ کرنا،
तो ये जब आप पहन के निकलेंगी, आपने इसको नाम कह दिया आजकल फैशन, ये चल रहा है, ये एक जुमला है, आजकल फैशन ये चल रहा है। तो मेरे बेटे और मेरी बहनें और मेरी माएँ, माओं इसलिए कह रहा हूँ कि वो अपनी बेटियों पर ध्यान करें, बहनें जो मेरी उम्र की हैं और सारी बेटियाँ, ये समझें ये जुमला कि आजकल की फैशन ये है, किबला हुजूर फैशन है आजकल। ये जो फैशन है ये क्या है? ये एक बोली है जो नफ्स, शैतान और दुनिया ने सिखा दी है, ये उसकी टेक्नोलॉजी है। बोली बदला देता है, ध्यान ही नहीं आने देता। ये फैशन क्या है? इस फैशन का नाम दोजख है, दोजख की तैयारी है, दोजख की तैयारी है। चाहिए ये कि समझ आ जाए तो आप जाएं जिनके, और ये कमीज को छोटे लंबे कमीज पहने, खुले लिबास पहने, लोग क्या कहेंगे? गोली मारें, जाएं जहन्नुम में लोगों ने, जब दोजख गिरफ्त करेगी और आखिरत में जब हिसाब और किताब में नाकाम होंगे, उस वक्त लोग कहाँ होंगे बचाने वाले? कब्र में जब गुर्ज लगेंगे, दोजख आएगी, आग आएगी, अजाब होगा। इन उमूर पर गिरफ्त होनी है। औरत की तो इब्तिदा यहां से होनी, मर्द की इब्तिदा उसके अमल हैं, औरतों का अमल यहां से गिरफ्त होना है। और वो बेचारी बेटी जो थी या बहन जो थी, वो तो फैशन के नाम पे करती रही, उसके जहन में तो कोई बुरा ध्यान था नहीं। ये मकर और चाल थी नफ्स, शैतान और दुनिया की, कि उसको पता भी ना चले और बर्बाद भी हो जाए। यही उसने कसम खाई थी, उस दिन पता चलेगा जो मैंने कहा कि पर्दा उठेगा। ये पर्दे पड़े हुए हैं हमारी आंखों पर, ऐसे सारे कपड़े अगर इस एतिकाफ का फैज लिया है और लेना है और आखिरत बनानी है, ऐसे सब कपड़े जाके खुलवा दें जिनके अंदर सिलाई की गुंजाइश, फोल्ड हैं, इतने सिलाई है वो खुलवा दें, लंबा करने के लिए इतना फोल्ड हो सकते हैं लंबा कर दें, खोल दें, और जिनके खोलने चाक जो हैं वो नीचे कर दें, बंद कर दें नीचे तक, और जिनके कपड़ों में ऐसी गुंजाइश नहीं वो जला दें, बेशक बेशक जला दें। वो जो दोजख की आग से जलना है, जिस उससे बेहतर है ये कपड़े जल जाएं, अपने आप को बचाएं दीन के लिए, ये सिखाना चाहता। और या किसी उनकी बुछ वगैरह या नीचे तक सी कर कोई किसी गरीब घरानों में जिनकी छोटी बच्चियां हैं, पतले जिस्म की हैं, उनको दे दें जिनके लिए अच्छा बन चल सके। मत पहने, यानी इसकी तौबा करके जाएं। मैं भी समझूंगा कि आप आए थे और आप भी समझेंगे कि आई थी तो कुछ बदल कर गई है। इसी तरह घर से बाहर जाएं, मत मेकअप करें। सवाल है, जो जाने का टाइम होता है ना बाहर, औरतें जहाज़ों में जाती हैं, उन्होंने रखी होती हैं अपने शोल्डर बैग्स में मेकअप्स, जब टाइम आता है तो उसी वक्त निकाल के शीशे रख के तो मेकअप कर रही होती है। घर से बाहर जाते हुए स्पेशल मेकअप करते, जा तो घर से बाहर रहे हैं, मेकअप किन के लिए कर रही हैं? मेकअप तो एक के लिए हलाल था, अब उसके पास तो जा नहीं रही, जा तो रही हैं बाजार, जा रही हैं शादी पर। क्या ये जो मुकाबला है, मुसाबिकत, अगर देखें कि ऐसी शादियां हैं जहां मुकाबला ही सारा दोजख का है, दुनियादारी का है और बर्बादी का है, बेशक जाना छोड़ दें उन शादियों पर, कहें जी नहीं आएंगे, सिर्फ एक तकरीब में आएंगे, निकाह जो रुखसती है यह वलीमा, और वलीमा ये सुन्नत है बस, ये तेल मेहंदी को सब आग लगा दें। ये जो रस्म रिवाज बिरादरियां बर्बाद करती हैं, बिरादरियों ने कब्र में काम नहीं आना, ये दीन की बर्बादी का रास्ता है। और ये सारे रास्ते खुलते कहां से हैं? अगली बात सुन ले, ये टीवी से खुलते, शादियों से, घूमने फिरने से और टीवी से। टीवी इतना बड़ा तबाही का मंबा है कि जब आप उसको कहीं लगाती हैं तो उसने एक नया मैशर बपा कर दिया,
वहीं से एडवर्टाइजमेंट्स मिलती हैं, वहीं से लिबासों के फैशन मिलते हैं, वहीं से दर्जी सीखते हैं फैशन, वो आपको फैशन के मुताबिक सी के दे देती है। फिर आप कहेंगे जी हमने तो नहीं कहा दर्जी को, दर्जी ने ऐसा सी दिया है, तो वहाँ पे वही दर्जी बचाने आएगा। लिबास तो आपका है, आप उसको नाप दें, कमीज दें कि इस तरह सीना है, इससे हटकर कोई चीज़ नहीं करनी, क्योंकि दर्जी ने नहीं बचाना आका। टीवी से ये रास्ता खुलता है, टीवी सारे रास्ते चोरों को, चोर वो बना रहा है, डाकू वो बना रहा है, कातिल वो बना रहा है। ड्रामे चलते हैं उसमें कत्ल करने की मुख्तलिफ टेक्निक सिखाती है, डाका जनी सिखाती है, दहशतगर्दी सिखाते हैं। वो कहते हैं ये ज़माना आ गया, ये नहीं इसलिए कि शैतान और दुनिया ने, नफ्स ने इस चाल में दुनिया को, चूँकि एक शैतान का एक पूरा चाल चल रहा है, वो कहते हैं कि हम दुनिया को आगाह कर रहे हैं कि ये तरीके हैं जिससे चोरी हो सकती है, दहशतगर्दी हो सकती है, कत्ल और डाका जनी हो सकती है, बुराई, हम आगाह करते हैं, आगाही दे रहे हैं, अवेयरनेस दे रहे हैं, और वो अवेयरनेस बर्बादी की दे रहे हैं। जिनको नहीं पता उनको भी बता रहे हैं कि ये करने हैं। लोग इसी से सारा कुछ सीखते, घरों को, ये वो ज़माना आ गया है कि घरों को गार बना दें। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उन्हीं का दीन और ईमान बचेगा जो गारों में चले जाएंगे, गारों में चले जाएंगे। अब गार का क्या मतलब, ये नहीं है कि दुनिया और शहर छोड़ के तो जंगलों में, पहाड़ों में, गारों में चले जाएं, नहीं, इसकी मैं ये ताबीर करता हूँ कि घरों को गार बना देंगे, गारों की तरह घर बना देंगे, क्योंकि घर मंबा बन गया है बुराई का, टीवी के ज़रिए, कम्युनिकेशन मीडिया के ज़रिए, और उससे सारी बुराइयां सीखी जा रही हैं, वो इंस्टीट्यूट बन गया है बुराई का। उससे फिर इंसान मुतासर होता है, कहता है दुनिया का आजकल फैशन ये, दुनिया का ये फैशन, आजकल ये रिवाज चल रहा है, बस वो रिवाज बर्बाद कर देता है। ये पर्दा है, और मौत आएगी तो पर्दा उठ जाएगा, वो पर्दा जो मौत के वक्त उठेगा उसका फिर क्या फ़ायदा। बेहतर है इस एतिकाफ को पर्दा उठने का ज़रिया बना दें, अपनी ज़िंदगियों को बदलें, ज़ुबान को गीबत चुगली से बंद कर दें, और घरों को पाक कर दें, टीवी के ऐसे सारे प्रोग्राम बंद कर दें, बैन कर दें, टोटली बैन कर दें। आप बैन करेंगी तो आपकी औलादें बच जाएंगी। कैसेटें ले जाएं, सीडीज़ ले जाएं, दीनी प्रोग्राम देखें, दीनी प्रोग्राम देखें, अपनी सीडीज़ लगाएं, वीडियो लगाएं, दीन के प्रोग्राम देखें, तिलावत लगाएं, घरों में नात खानी की कैसेटें लगाएं, तिलावत लगाएं, ऐसे प्रोग्राम हो तब देखें, या कुछ ऐसे प्रोग्राम जो अखलाक को ख़राब नहीं करते। कभी वो आ जाए, खबरें आ गईं तो कोई अखलाक को ख़राब नहीं करते तो वो देख लें। आपके मैच आ जाते हैं, क्रिकेट हॉकी के, फुटबॉल के टूर्नामेंट आ जाते हैं, जिसको बहुत शौक है देख ले, कोई ये इतनी कोई ख़राबी की बात जो अखलाक ख़राब करने वाली चीज़ें नहीं हैं। मैं आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें बता रहा हूँ कि जिनसे आप इनको एंटरटेनमेंट के तौर पे ले लें। एजुकेशनल प्रोग्राम आ जाते हैं, अगर किसी को हालात हाजरा की खबर है तो फोरम्स आ जाते हैं, इस तरह के ये लें जिससे अवेयरनेस इल्म की हो, अखलाक की, दीन की, ईमान की बर्बादी नो, वो बंद कर दें सारे। हत्ता कि चलते हुए दरमियान में एडवर्टाइजमेंट आ जाए, रिमोट कंट्रोल हाथ में रखें, समझे ना कि ब्रेक आई है, उसी ने हमें बंद कर दें, वो ब्रेक ही तबाह कर देती है, वो ब्रेक ही काफ़ी है। वो सर्फ की जो एडवर्टाइजमेंट आ जानी है ना, सर्फ कपड़े ऐसे धोने हैं, बस उसी ने ही बर्बाद कर देना है। वो कपड़े उन्होंने ऐसे कपड़े लटका के नहीं दिखाने, वो किसी के पहने हुए दिखाने हैं, फिर धुले हुए दिखाने हैं, फिर उस माई ने आके जो फैशन करना है, जो कपड़े दिखाने के लिए उसने जो कुछ जिस तरीके से चलना है, वो सब शैतान है, दुनिया और बर्बादी है। मैं बेटे, मैं गार में भी रहता हूँ और बाखबर भी रहता हूँ। ये अल्लाह पाक का करम है कि चूँकि उसने एक मेरी, अल्लाह ने मेरी एक ड्यूटी लगाई है मुझे, इसलिए दुनिया जहाँ चली जाए मुझे बेखबर नहीं रखता अल्लाह। आप समझ गए ना बात को, तो बचे इस चीज से, बचे। और फिर उससे अगली चीज ताकतवर करना, दुश्मन को कमजोर करें क्या, और खुद को रूहानी ताकतवर बढ़ाएं। उस ताकत का तरीका क्या है, अपने आप को खिदमत दीन में वक्फ करें।
دین کی خدمت کریں. عبادات کا رات کو میں ہمیشہ بتاتا رہتا ہوں، وہ سارے اعمال آپ بھی اپنائیں، خدمت دین میں وقف کریں. ہر خاتون ہو سکے تو اپنے علاقے میں منہاج القرآن کے نام سے حلقہ درود، گوشہ درود قائم کر لے ہفتہ وار، ہفتہ وار. یومیہ وہ ہمارے مرکز والا نہیں کہہ رہا، ہر ہفتے پیر کے دن، جمعہ رات کو، اتوار کو، ہفتے کی رات، جمعہ کی کوئی رات، جس میں ہفتہ وار ایک گوشہ درود کر، اس کو حلقہ درود، گوشہ درود کہہ دیں، منہاج القرآن کے تحت گوشہ درود. بین خواتین کو بلائیں، آج اتنے ہزار درود پاک پڑھیں گے تو درود پاک کی شغبت ہیں. حلقہ درود رکھ لیں، حلقہ درود رکھ لیں، گوشہ یہ مرکز کا ہے، حلقہ درود رکھیں. اس میں پھر ایک کیسٹ سنوا دیں میرے خطاب کی پہلے. اب اس کو دیکھنے سننے سے مجھے ایک بات آ گیا، مجھے کسی نے پوچھا غیر محرم کو دیکھنے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں. تو علماء مفتی لوگ بیٹے جو فقہ کی کتابوں میں ایک جملہ لکھا بس اسی کو پڑھ کے چلتے رہتے ہیں. حکم کے ساتھ ایک حکمت بھی ہوتی ہے، ایک تفقہ بھی ہوتا ہے، ایک اجتہاد ہوتا ہے، کئی گوشے اور ہوتے ہیں. صرف یاد رکھ لیں بیٹے، ٹوٹتا ہے شہوت کی نگاہ سے آدمی کسی کو دیکھے یا چھوئے، برائی کی نگاہ سے. کیا نہ بس، اگر برائی کی نگاہ سے نہیں، نیکی کی نگاہ سے دیکھا، تعلیم کے لیے سنا دیکھا، تربیت کے لیے دیکھا سنا، تو پھر تو دیکھنا اور سننا بھی برابر ہے. نہیں دیکھا تو سن لیا، کان میں تو غیر محرم کی آواز بھی نہیں پڑنی چاہیے اور آپ کی آواز بھی نہیں پڑنی چاہیے، تو پھر کہاں کہاں جا کے فتوے لگائیں گے. پھر تو غیر محرم تلاوت کرتا ہے وہ بھی نہ سنے، غیر محرم کی نعت بھی نہ سنے، تلاوت بھی نہ سنے، قرآن کا درس بھی نہ سنے. یہ نہیں، جو عمل آقا علیہ السلام کی سنت سے ثابت ہو اس سے چیزیں نہیں ٹوٹتی. آقا علیہ السلام والسلام ہفتے میں ایک روز ہر ہفتے خواتین کو خطاب کرتے، تربیت دیتے تھے، یہ سنت نبوی ہے. میری بات سمجھ گئے؟ سو برائی کی نگاہ سے دیکھنے چھونے سے یہ چیزیں ٹوٹتی ہیں. استاذ ہے، شیخ ہے، درس ہے، تعلیم ہے، تربیت ہے، برائی روکنے کے لیے، اپنی تربیت پانے کے لیے پڑھ رہی ہیں. یہ نگاہ برائی کی نگاہ نہیں، یہ خیر کی نگاہ ہے، یہ نگاہ اللہ کو یاد دلانے کی نگاہ ہے. اذا رو ذکر اللہ، ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو دیکھے تو اللہ یاد آتا ہے. تو اللہ یاد آئے جس عمل سے، اس سے اعتکاف ٹوٹے گا. جس نصیحت سے اللہ یاد آئے، آخرت یاد آئے، اس سے اعتکاف ٹوٹے گا. کہ برائی کی نگاہ سے دیکھنا، اس سے وہ دیکھنے میں بھی پھر فتنہ ہے، پھر سننے میں بھی فتنہ ہے، پھر سفر میں بھی فتنہ ہے. فتنہ اگر ساتھ ملایا، جیسے میں نے کہا، برائی، شہوت، بری نیت، پھر خرابی ہوتی ہے. جس سے نیکی ملے، جس کے دیکھنے سے نیکی ملے، دیکھنا بھی، بعضوں کو دیکھنا ہی عبادت ہوتا ہے. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ہم تو نہیں ہیں ایسے، مگر اللہ کے ایسے بندے ہیں، ہوتے ہیں، جن کو صرف دیکھنا بھی عبادت ہوتا ہے. تو اس سے تو اعتکاف نہیں ٹوٹے گا نا. تو بعضوں کو دیکھنے سے اللہ کی یاد بھولتی ہے، بعضوں کو دیکھنے سے اللہ کی یاد بھولتی ہے، بندہ گناہگار ہوتا ہے، دل سخت ہوتے ہیں، دل سخت ہوتے ہیں. اکابر اولیاء، آئمہ، تابعین، تبع تابعین، بڑے بڑے اونچے لوگوں نے بتایا کہ بعض ایسی اعمال تھے جن سے ہمارے دل سخت ہو جاتے، دل ہمارے قساوت آ جاتی، پتھر لوہے کی طرح سخت ہو جاتے، اور وہ سختی نہ نمازوں سے ٹوٹتی، نہ نفل سے، نہ تسبیح سے، نہ ذکر سے، نہ قیام اللیل سے، نہ صدقہ خیرات، کسی عمل صالح سے دل کی سختی نہ ٹوٹتی. پھر ہم فلاں کی مجلس میں جاتے اور ان کی صحبت میں بیٹھ کے صرف ان کو دیکھتے اور سنتے تو دل کی سختی ٹوٹ جاتی. تو بعض اوقات بیٹے ایسا بھی ہوتا ہے، سارے اعمال جو کام نہیں کر سکتے، وہ ایک مجلس صحبت اور رؤیت کر دیتی ہے، دیکھنا. تو یہ عبادت بھی ہے. اب رہ گیا سفر، تو اس سے تعلیم لینا، درس لینا، یہ عبادت ہے. کیا؟ تربیت لینا، استاد سے، شیخ سے، کسی سے، اور نیکی سیکھنا، یہ عبادت ہے. اسی طرح سیکیورٹی انتظامیہ ہے، مرد اگر سیکیورٹی کے لیے کھڑے ہیں تو نگاہ تو پڑے گی، کو برائی کی نیت سے تو آپ نہیں دیکھ رہے اس بیچارے کسی کو، نہ وہ آپ کو برائی کی نیت سے دیکھ رہے. اب وہ دیکھ رہے ہوں تو کہیں جی عورتوں کو دیکھتا ہے، تو نہ دیکھے تو کیا کرے، آنکھیں بند کر لے گا.
आंखें बंद करे तो सिक्योरिटी नहीं हो सकती। सो बेटे, बुराई की नीयत से कोई औरत देखे या मर्द देखे, ये गुनाह और हराम है, ये फितना है। कई और फराइज की अदायगी है, कई और फराइज की अदायगी है जिसमें कोई फितना और बुराई नहीं होती, तो फिर ईमान भी टूटता है, तो एतिकाफ तो अमाल में से है। अगर देखें कि किसी को देखने सुनने से बुराई नफ्स में शहवत या खराबी या बदी आ रही है, वो आंखें बंद कर ले, कान बंद कर ले, मुंह दूसरी तरफ कर ले, उठ के कमरे में चली जाए। ये इंडिविजुअल के लिए हो सकता है। और कोई देखे कि नेकी मिल रही है, तकवा मिल रहा है, अल्लाह याद आ रहा है, दिल का हाल बदल रहा है। मोहब्बत दो किस्मों की होती है, एक मोहब्बत फितना शर और दोजख होती है, एक मोहब्बत इबादत और जन्नत होती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह रसूल की मोहब्बत एक मोहब्बत, और फिर उसके अलावा जिन बंदों से मोहब्बत करो, जिन बंदों से मोहब्बत करो वो अल्लाह रसूल की लिए करो। तो बंदों से मोहब्बत फरमाया ये ईमान का हिस्सा है। ये क्या है? ईमान का, इसको ईमान कहा है। तो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत ईमान है, वो अल्लाह रसूल की मोहब्बत के बाद है। औलिया सालेहीन से मोहब्बत ईमान है। तहाबुब, अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करते हैं, एक मोहब्बत की ये किस्म है। तो ये हुक्म मर्दों के लिए तो सिर्फ नहीं है बेटे, ये तमाम आकाम और तमाम नेमतें मर्द और औरत सब के लिए यकसा हैं। रह गई शहवत, फितना, शर, वो मर्द के लिए भी उसी तरह है, वो औरत के लिए भी उसी। ये तो नहीं कि औरत के अंदर फितना पैदा हो सकता है तो मर्द को जिब्राइल अमीन तो नहीं होते, उनमें भी वो फितना पैदा हो सकता है। ये आकाम दोनों के लिए बराबर है। आप देखिए, रह गई सफर की बात याद रखना, सफर में भी महरम का तसव्वुर सिर्फ सिक्योरिटी के लिए था और इस मजीदत की हिफाजत के लिए, शोहर और महरम के साथ सफर नहीं करना, हत्ता कि आज आज के लिए कहा गया। अब ये वो जमाना है कि जब सोसाइटी सेफ्टी और सिक्योरिटी, उस वक्त डाकू होते थे, हुकूमतें नहीं थी, सल्तनतें नहीं थी, डाका जनी थी, औरत अकेली सफ़र नहीं कर सकती थी। अकेली सफ़र किया, उचक उचक लिया, बदकारी की, डाका किया, मार दिया, जेवर लूट लिया। अब एक निज़ाम है, सल्तनत है, अब औरतें अकेला भी सफ़र करती हैं मोर और लेस। अगर ख़ुद वो ईमान में मजबूत है तो उसके लिए कोई डर नहीं है, सेफ्टी है, सिक्योरिटी है। वो जो सेफ्टी सिक्योरिटी स्टेट की तरफ से, सिस्टम और सोसाइटी की तरफ से मिल गई है, वो महरम बन गया है। ये हुक्म महरम की हिकमत ये थी, जिस जमाने ये हुक्म आका अलैहिस्सलाम ने दिया और बाद अज़ां था, उसकी हिकमत ये थी कि उसकी हिफाजत कौन करेगा। अब हिफाजत निज़ाम करता है, और सबसे बढ़कर जब इकट्ठी आए वफद की सूरत में तो ग्रुप ये महरम हो जाता है। ग्रुप क्या हो जाता है? ये महरम हो जाता है। जब आप इकट्ठी ट्रैवल करती हैं ना बेटे, तो ये मर्दों जैसा काम हो जाता है, इसे महरम है, ये महरम है। तो महरम का मकसद था बेटे कोई ऐसा साथ हो जो हिफाजत करे। अब हिफाजत स्टेट भी करती है, पुलिस भी करती है, सिस्टम भी करता है, आसपास बैठे हुए लोग जो आपके हम सफर हैं वो भी हिफाजत करते हैं। अगर कोई आपको छेड़े तो साथ वाले उठ के नहीं उसका सर फोड़ देंगे। अब एक निज़ाम हो गया है ऐसा बेटे, गाड़ियों में, उस वक्त गाड़ियाँ नहीं थी, बसें नहीं थी, तना घोड़े पर ऊँट पर सफ़र करती थी, तो क्या करते बेचारे। अब गाड़ी, ट्रैप, बस, ये भी महरम हो गई है, और इकट्ठी जब सफ़र करती हैं ग्रुप, ये भी महरम है। इसलिए समझना हो कोई चीज़ बेटे, तो जो 500-700-800 साल पहले किताबें लिखी गई, उन्होंने उस वक्त के हालात के मुताबिक लिखा। वो उम्र या वो माहौल जहाँ फितने का डर हो वहाँ चेहरे के ऊपर नकाब वाजिब है। वो उम्र वो माहौल जहाँ सुने या अपनी मजबूती ऐसी हो या जॉब है ऐसा ही मजबूरी है, घर के फराइज हैं कि जहाँ चेहरे पर नहीं ले सकते नकाब, और आपकी ईमानी मजबूती भी ऐसी है कि फितने से आप अपने आप का दिफा कर सकती हैं, तो वहाँ मुबाह है। कहीं वाजिब है किसी के लिए, किसी के लिए मुस्तहब है, किसी के लिए जायज़ है। ये तमाम शक्लें हर कोई अपने हाल के मुताबिक खुद एडजस्ट कर लेता है। सिर्फ चेहरे पर इसका, वो ठीक है हमारे घर में हमारा मामूल सब चेहरे का ही नकाब है, मगर बेटे अगर सिर्फ उसी पर ही जो लोग जोर देते हैं तो उनकी अकल से मैं पूछता हूँ, उनकी अकल से पूछता हूँ, चेहरा छुपा लें तो वो फितना जो आँखें बाकी रह जाती हैं, फितना तो सारा आता ही आँखों से है,
फिर क्या करेंगे, तो आंखें भी बंद कर दें। ये बेटे केस टू केस है, आप समझें, सर से लेकर बकाया पूरा जिस्म छुपाना फर्ज है, हाथ पांव और चेहरा, इसके हाथ पांव नहीं, चेहरे के लिए अहकाम तीन अलग हैं, किसी के लिए वाजिब है, किसी के लिए मुस्तहब है, किसी के लिए मुबाह है, कभी डिपेंड करता है माहौल पर, कभी डिपेंड करता है ज़रूरत पर, कभी डिपेंड करता है आपकी अपनी उम्र पर या मजबूती या ईमान पर। इसमें बड़ी गुंजाइशें हैं, हर एक ने अपने हाल के मुताबिक इसको अप्लाई करना है। खैर, आपकी मुश्किलात थी वो मैंने हल कर दी। समझाना मकसूद ये था कि केबल नेटवर्क, टीवी, ड्रामे, फिल्में, गाने या दीगर आम प्रोग्राम, इनसे घरों को बचाएंगे तो आप बच जाएंगे, इनको बचाएंगी तो आप बच जाएंगे। और बच्चों की तरबियत बेटे, उसका इन्हिसार आपकी अपनी तरबियत पर है। आप साले होंगी, आप में तकवा होगा, नेकी होगी, तो आगे औलाद की, बच्चों की, फैमिली की तरबियत होगी। बेटियां जो हैं तालिबात और जो फाजिलात, वो हर जगह हल्का इरफानुल कुरान कायम करें, कुरान, कुरानी मजीद के तर्जमे का और उसकी तफसीर का हल्का जो हो सके जिससे वो कायम करें, ताकि कुरानी मजीद की रहमत पैदा हो। जो ज़्यादा पढ़ी हुई हैं, तर्जमा ही पढ़ लेती हैं, वो इरफान व सुन्ना हदीस का हल्का कायम करें, हल्का इरफान व सुन्ना, मिनाज व सवी का दर्श दें। अभी किताब इंशाअल्लाह और भी आ जाएगी मिशन के अहदाफ की, हदीस की तर्जमे के साथ। मकसद, अपने आप को इन्वॉल्व करें दावत के काम में, तरबियत के काम में, मिशन के काम में, दरूद पाक के काम में, नेकी के काम में। अगर इन्वॉल्व हो जाएं खुद, तो ये बहुत बड़ा एक दिफा बनता है, इंसान मजबूत मजबूत तर होता चला जाता है। हाँ, बस अल्लाह तबारक व तआला आप सब के बेटे ईमान की हिफाजत करे और आपका बैठना कबूल करे, रहमतों की बारिश हो, आपकी झुरियाँ अल्लाह अपने लुत्फ व करम और आका अलैहिस्सलाम के करम की खैरात। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।